बदल गया। हमारा देश आज चांद पर पहुंच गया है। न जाने ही कितने वैज्ञानिक भारत देश ने दुनिया को दिए हैं, लेकिन आज भी कहीं ना कहीं जो हमारे बड़े बुजुर्ग हमसे कहकर गए हैं वो हमेशा हमारे जहन में रहता है। हम उन बातों को आज भी भूल नहीं पाए हैं। तो ऐसे में जरूर ही आपने देखा होगा, जब भी आप कहीं बाहर जाते हैं और अगर किसी ने छींक दिया है तो उसे अशुभ माना जाता है और फिर कहा जाता है कि थोड़ी देर रुक कर जाना, वरना जिस भी काम के लिए जा रहे हो वो काम पूरा नहीं होगा। लेकिन आज हम आपको बता दें, ज्योतिष के अनुसार हर छींक को अशुभ मानना भी गलत है। ऐसे में आज हम आपको बताते हैं कि कौन सी छींक शुभ होती है और कौन सी अशुभ। अगर कोई इंसान दाईं तरफ छींकता है तो इसे शुभ माना जाता है। ऐसे छींक से किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता किसी भी व्यक्ति को। घर से बाहर निकलते समय अगर कोई आपके सामने छींकता है तो समझ लो आपका झगड़ा किसी से होना तय है। अगर किसी व्यक्ति की छींक बाईं ओर से आती है तो उसे धन का लाभ होना समझा जा सकता है। ऊपर की तरफ से छींकना शुभ फल देती है और वहीं नीचे की तरफ से छींकने से इंसान को भय लगने लगता है। तो हर छींक को अशुभ कहना भी गलत है, क्योंकि कई छींक आपको शुभ फल भी देती है। नेक्स्ट टाइम स्पिरिचुअल से आर्थिक रिपोर्ट।